दादी के पास दो कुत्ते थे, एक भारत का, एक पाकिस्तान का। भारत वाला कुत्ता बहादुर था, हर रात पहरा देता, चोरों को भगा देता, बच्चों के साथ खेलता और घर की रखवाली करता। लेकिन पाकिस्तान वाला कुत्ता, वो तो बस दिन भर सोता रहता, ना भौंकता, ना भागता, उल्टा सबकी नींद खराब करता। एक दिन दादी गुस्से में आ गई, बोली, अब फैसला होगा, जो कुत्ता जीतेगा वही मेरे पास रहेगा। फिर क्या था, दोनों कुत्ते आमने सामने आ गए। भारत वाला कुत्ता चालाकी से तैयार हुआ और पाकिस्तान वाला कुत्ता वहीं अंगड़ाई लेता रहा। अब फैसला आपके हाथ में है। अगर भारत का कुत्ता जीते तो सब्सक्राइब करो, अगर पाकिस्तान वाले को हराना है तो लाइक ठोको और कमेंट में बताओ तुम किसकी टीम में हो, भारत या पाकिस्तान।